तो शादियां लगभग आ चुकी है, तो आज आपको दिखाते हैं शादियों वाली थाली। सबसे पहले हमने उठा ली यहाँ पे मिस्सी रोटी, और उसके बाद एक अपना गर्मा गर्म नान, और उसके बाद ये वो शाही डिश है जो शादियों में सारे लोग जाते हैं ना, सबसे पहले तो भाई अपनी प्लेट में यही डिश डालते हैं। और उसके बाद आ गया भाई साहब मटर मशरूम। रंगत देखने में बहुत ही जबरदस्त है, खुशबू बहुत ही जबरदस्त आ रही है। और उसके बाद आ गई दाल मखनी। भाई ये इतनी ज्यादा मखनी है ना कि भाई देख के तो मेरा दिल ही फिसल गया। और उसके बाद मैंने डाल लिया, भाई प्लेट में जगह तो नहीं है बट बीच में डाल लेता हूँ यहाँ पे हमारे बासमती चावल। और अभी भी मुझे लग रहा है कि मेरी प्लेट में बहुत सारी जगह है, तो उसके बाद मैं डाल रहा हूँ मलाई कोफ्ता। सॉरी मलाई कोफ्ता तो नहीं है ये। गाइस रुको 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 रुको।